Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हसान मोबाइल सॉल्यूशन की तरफ से आज एक और नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। क्यू मोबाइल L3 प्रो जिसका हम चार्जिंग जैक चेंज करेंगे। इसका हमने आज चार्जिंग जैक चेंज करना है। ये चार्ज नहीं कर रहा, चार्जिंग का प्रॉब्लम है इसका। ये चार्जिंग जैक है जो हमने लगाना है इसके अंदर, ये हम चेंज करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से दरख्वास्त है, जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। चलिए हम टाइम बचाते हुए वीडियो को आगे शुरू करते हैं। सेट को हम ओपन करते हैं। ये दोस्तों हमने इसके पेज खोल लिए हैं। अब हम इसकी केसिंग ओपन करते हैं। केसिंग ओपन हो चुकी है, इसका सर्किट बाहर निकालेंगे। सर्किट हमने बाहर निकाल लिया है। बेस लगाने से पहले हम इसका कीपैड वाला पैनल उतार लेंगे। ये कीपैड वाली चिप है जो हमने उतार लेनी है। हीट लगने की वजह से ये ख़राब हो जाती है। अब हम इसका जैक उतारेंगे हीट गन की मदद से। जी दोस्तों, हमने इसका चार्जिंग जैक उतार लिया है। इसे हम थिनर से साफ़ करेंगे। ये जैक हमने उतारा है। अब ये वाला जैक हमने इस पे लगाना है। इसके पॉइंट हम बराबर करेंगे। उतारा भी हमने हीट गन की मदद से, लगाएंगे भी हम इसे हीट गन की मदद से।
दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे।